keep plus verb plus ing plus object यहाँ पर हम keep से बने कुछ sentences को सीखते हैं जिसमें हम verb plus ing का use करेंगे plus subject यहाँ पर keep का अर्थ होता है रहो keep रहो अगर आप ये बोलना चाहें कि बोलते रहो तो आप कहेंगे keep speaking keep speaking या फिर आप ये कहना चाहे कि टीवी देखते रहो तो आप कहेंगे keep watching TV या फिर आप ये कहना चाहे कि खेलते रहो keep playing और सीखते रहो को इंगलिश में क्या कहते हैं अगर आप जानते हैं तो comment करके जरूर बताईएगा चैनल को like, share, subscribe करना बिल्कूल मत भूलिएगा अपनी इंगलिश को और ज्यादा बहतर बनाने के लिए चैनल के homepage पर हजारों वीडियो हैं जिनने जाकर आप देख सकते हैं